ये है अपना विंडो एसी। ये देखो, ये नेशनल का है या किसका है? इस पर तो कुछ लिखा नहीं, मेरे को दिख नहीं रहा, पर है बहुत काफ़ी पुराना एसी है। हाँ, नेशनल का ही है, ठीक है ना। इसमें क्या है, गैस लीकेज थी और ये लीकेज जो मिली है सिर्फ एक पॉइंट पे है। ये देखो अभी आप, ये देख रहे हो, ये देखो, सिर्फ इस पॉइंट से लीकेज है। बाकी इसकी कॉपर पाइप काफ़ी मोटी है, ये लीकेज होती नहीं है इतनी जल्दी, बट हो गई है यहाँ से लीकेज। चलो इसे रिपेयरिंग करते हैं। भाई हमने इसमें टाँका मार तो दिया है, ठीक है। एक बार प्रेशर डाल के और हम चेक करेंगे दोबारा कि लीकेज तो नहीं है ये टाँका जो हमने लगाया है।